तो आज हम लोग जाने वाले हैं दुनिया के सबसे बड़े वाटरफॉल में घूमने के लिए, इसलिए हम लोग सबसे पहले रेडी हो जाते हैं और 2 गाड़ी में 5 सवारी निकल पड़ते हैं वहाँ के लिए फरारी। और रास्ते का व्यू आपको इस प्रकार दिखाई देगा, जिसके दर्शन करके हम लोग वहाँ पर पहुँच जाते हैं। यहाँ पर गाड़ी का भीड़ देखकर माहौल का अनुमान आप लगा सकते हैं। फाइनली हम लोगों को यहाँ से अपना सामान पकड़ के पैदल चलना होता है, तो हम लोग पैदल चल देते हैं। और इस मौसम में भी यहाँ पर धान की खेती देखने को मिलेगी। यहाँ पर मजे की बात की जाए तो क्या ही बात किया जाए।